हेल्थ टिप्स ज्ञान इन हिंदी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं और पाएं हेल्थ एंड ब्यूटी से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स ज्ञान इन हिंदी में। सर्दियों में कोल्ड और कफ की समस्या होना आम बात है और जब भी कोल्ड और कफ होता है तो काफ़ी टाइम दवाइयाँ खाने के बाद भी ये ठीक नहीं होता। पुराने टाइम में जब भी कोल्ड होता था तो दादी नानी काढ़ा बना के देती थी, जो कि बहुत ही कारगर होता था। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा ही काढ़ा लेकर आए हैं जिसको पीने से आपको कोल्ड एंड कफ से तुरंत छुटकारा मिल जाएगा। पर उसको जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करके आप हमारे डेली नोटिफिकेशंस भी पा सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं नुस्खे की। और इसके लिए आपको चाहिए साबुत दालचीनी, 4 से 5 लौंग, 2 चम्मच कसी हुई जिंजर यानी कि अदरक, 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच काली मिर्च कुटी हुई, आधा चम्मच जीरा, 3 से 4 तुलसी के पत्ते और थोड़ा सा काला नमक। सबसे पहले आप एक बड़ा गिलास पानी बॉईल होने रख दें। फिर आप इसमें थोड़ी सी साबुत दालचीनी डालें और इसको थोड़ा सा पका लें। उसके बाद आप इसमें लौंग और कसी हुई अदरक डालें और इसको अच्छे से पकाएं। इसके बाद आप इसमें 1 चम्मच हल्दी डालें और साथ ही कुटी हुई काली मिर्च भी डालकर इसको 1 मिनट तक पकाएं। इसके बाद आप इसमें जीरा और तुलसी के पत्ते और थोड़ा सा काला नमक भी ऐड करें। इसके बाद आप इसको 2 से 3 मिनट तक के लिए पकाएं और गैस बंद कर दें। आपका एक काढ़ा तैयार हो जाएगा। फिर आप इसको छान लें और एक कप में 2-3 तुलसी के पत्ते डाल के इसको धीरे धीरे पिएं। इसके नियमित सेवन से आपकी कोल्ड और कफ की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। पुराने टाइम से ही दालचीनी का यूज़ पाचन तंत्र को ठीक रखने में यूज़ किया जाता है। लौंग हमारे मेटाबॉलिज्म पाचन क्रिया को ठीक करने में बहुत ही लाभकारी होती है। अदरक में पाए जाने वाले इन्फ्लामेटरी और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी कफ और कोल्ड को दूर रखते हैं। साथ ही हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी पाई जाती हैं जो कि हमारे बॉडी को डिटॉक्सिफाई करती हैं। तुलसी और जीरे में भरपूर मात्रा में आयरन और मैग्नीशियम पाया जाता है जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। ये ड्रिंक खांसी और कफ को ठीक करने के साथ साथ वेट लूज करने में भी हेल्प करती है। आई होप दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर के थ्रू अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपका कोई कमेंट या सजेशन है वो आप हमें कमेंट बॉक्स की हेल्प से बता सकते हैं। थैंक यू।